बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। वक़ास आपके सामने हाज़िर है। अच्छा, अपने ब्रीडिंग जो पेयर्स होते हैं उनके बारे में जानने के लिए कि आया कि वो ब्रीडिंग मोड के अंदर हैं कि नहीं हैं, तो इस चीज़ को जानने के लिए, इस चीज़ को पहचानने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। उन तरीक़ों में से एक तरीका होता है नेस्टिंग की जो कंडीशन होती है, नेस्टिंग की जो बॉक्सेस के अंदर कंडीशन होती है, वहाँ से भी आप जज कर सकते हैं कि आपका जो बर्ड है, आपका जो पेयर है वो इस टाइम किस मोड में है, ब्रीडिंग मोड में आया है कि नहीं आया। तो मैंने सोचा आज नेस्टिंग के ज़रिए से आप लोगों को ये बताने की कोशिश करूं कि आप लोगों का जो ब्रीडिंग पेयर है वो ब्रीडिंग मोड में आया है कि नहीं आया। तो आज इसके ऊपर इंशाल्लाह एक हल्की फुल्की सी डिस्कशन करेंगे। कुछ एग्जांपल्स हैं, कुछ क्योंकि माशाल्लाह ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट है और डिफरेंट बर्ड्स की डिफरेंट कंडीशन है इस टाइम। तो कुछ ऐसी कंडीशन मेरे पास मौजूद थी जो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर की जाए, ताकि एक न्यू फेंसर को इसका एक उसकी मदद भी हो जाए, उसको आइडिया भी हो जाए। क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में आ जाते हैं। वो कहा भाई हमें बॉक्स लगाए हुए इतने दिन हो गए हैं, अभी तक नेस्टिंग नहीं पूरी हुई, अभी तक अंडे नहीं आए, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। तो ये रातों रात ये काम नहीं हो जाता। तो इसमें ज़रा हौसला और सब्र से काम करना पड़ता है। ये मैंने पहले भी बहुत दफ़ा बताया हुआ है। तो इंशाल्लाह चलें, टाइम को ज़ाया किए बगैर जी आज इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह करते हैं। अच्छा जी, तो पहले बॉक्स की तरफ चलते हैं। फ़र्स्ट कंडीशन होती है ये वाली। ये अब अगर आप देखें, ये इस टाइम बर्ड ने भी नेस्टिंग नहीं की हुई, ठीक है। ये मेरी नज़र में अभी प्रॉपर जो नेस्टिंग है वो नहीं हुई भी। ये वही नेस्टिंग है जो मैंने अपने बर्ड को दी थी। ये जोड़ा अंदर जाना शुरू हो गया, अभी अंदर जाता है, लेकिन कम्प्लीटली इसने जो अभी नेस्टिंग है वो मुकम्मल अभी अपने इसने नहीं की। तो ये देख लें, अगर आपका बर्ड जिस कंडीशन में आपने उसे नेस्टिंग दी होती है, सेम अगर उसी कंडीशन में उसकी नेस्टिंग पड़ी हुई है 15-20 दिन 25 दिन गुजरने के बाद, तो इसका मतलब है कि आपका जो बर्ड है वो अभी ब्रीडिंग मोड में नहीं आया, उसका ब्रीड करने का भी कोई प्लान नहीं है। तो अब इसमें यह नहीं है कि आपका बर्ड जो है वो मेल फीमेल कंफर्म नहीं है। हो भी सकता है, क्योंकि मेरा तो ये जो जोड़ा है ये तो मेल फीमेल कंफर्म है, डीएनए मेल है, डीएनए फीमेल है। तो मैं उस हवाले से बता रहा हूँ कि अगर आपका जोड़ा डीएनए मेल फीमेल कंफर्म है, तब भी उसका नाम किस तरह की कंडीशन आ सकती है कि आपका जो बर्ड है वो अभी ब्रीडिंग मोड में नहीं आया। तो ये इस तरह की एक कंडीशन होती है, ठीक है। अच्छा जी, तो इस बॉक्स में चलते हैं। ये मेरा एक फोस्टिंग पेयर है, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखें तो ये देखें, एक कंडीशन ये आ जाती है। अब ये जो पेयर था ना, इसने तकरीबन हफ्ता हुआ है प्रॉपर नेस्टिंग जो करना स्टार्ट किया है। पहले जो था ये नेस्टिंग तकरीबन ये जो आपको ये पूरा बॉक्स नज़र आ रहा है ना, बॉक्स के इस हद तक ये यहाँ तक ये नेस्टिंग पूरी भर लेता था। मैं इसे नेस्टिंग देता जाता था, ये यहाँ तक नेस्टिंग भर लेता था। 10-15 दिन गुजरते थे, मैं चेक करता था तो पूरी प्लेन बिल्कुल। अब तो ये प्रॉपर आपको ये घोंसला बना हुआ है, देखें ना, ये प्रॉपर एक घोंसला बना हुआ नज़र आ रहा है ना। तो लेकिन उस वक्त ये ऐसी कोई कंडीशन नहीं होती थी, सिर्फ बिल्कुल प्लेन इसने यहाँ तक ये इसने नेस्टिंग भर ली होती थी। आधे जो बॉक्स था वो फुल इसने नेस्टिंग का कर लिया करता था। मैं फिर दोबारा इसकी नेस्टिंग निकालता था, इसके केज के अंदर इसको अच्छे तरीके से खोल के थोड़ी नेस्टिंग खुद दे देता था, थोड़ी इसके केज में रख देता था। तो फिर ये क्या करता था, फिर वही काम करता था। आधा जो बॉक्स है वो नेस्टिंग का भर लेता था, लेकिन कोई प्रॉपर घोंसला बना हुआ नज़र नहीं आता था बॉक्स के अंदर। लेकिन अब तकरीबन एक हफ्ते के अंदर एक हफ़्ता हुआ है ये पूरी ब्रीडिंग मोड के अंदर आया हुआ ये जोड़ा। तो अब इसने ऊपर से जो एक्स्ट्रा नेस्टिंग थी वो निकाल ली हुई है और साइड पे एक पूरा एक घोंसला बना लिया। ये देखें, ये अब आपको ये देखें, ये इसकी पूरी नेस्टिंग है और ये इसका आने जाने का रास्ता है ऊपर सारा। ये यहाँ से बर्ड ये इस तरह से आता है और ये यहाँ पे उसने एक पूरी एक घोंसला बनाया हुआ है। अगर आप लोग भी देखें कि आपके बर्ड की जो नेस्टिंग है उसके अंदर चेंजिंग आना शुरू हो गई है, आपका जो बर्ड है वो अच्छे तरीके से इसमें नेस्टिंग बनाना स्टार्ट हो चुका है, तो इसका मतलब है कि आपका बर्ड ब्रीडिंग मोड के अंदर आया हुआ है। कुछ ही दिनों के अंदर उसका क्रॉस स्टार्ट हो जाएगा और वो ब्रीड के काबिल हो जाएगा और ब्रीड करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है जी। एक जो हमारी मेन जो एग्जांपल है वो इस जोड़े की है। ये भी पोस्टिंग के लिए ही पेयर है, इसका भी सेम वही कंडीशन थी। ये बिल्कुल भी जो था नेस्टिंग नहीं कर रहा था। नेस्टिंग से मुराद है कि जो मैंने नेस्टिंग दी हुई थी सेम उसी कंडीशन में इसकी नेस्टिंग होती थी। प्रॉपर जो नेस्टिंग है वो ये नहीं बनाता था, बस वो वहीं पे पड़ी हुई थी इसकी नेस्टिंग। और अब तकरीबन कोई 15-20 दिन पहले इसने मुकम्मल नेस्टिंग बनाना स्टार्ट किया। ये देखें, सेम इसकी भी वही कंडीशन है। वो उसका आने जाने का रास्ता है, यहाँ पे इसने छोटा सा घोंसला बनाया हुआ है, ठीक है। ये इसका ये इस वाली जगह पे, ये यहाँ पे जहाँ पे ये अंडा पड़ा हुआ है, यहाँ पे इसने पूरा एक घोंसला बनाया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह इसका ये अंडा आ चुका है और इसने 2 दिन ही हुए हैं, परसों इसका ये एग ले हो चुका था। ये कंडीशन आ जाती है, ठीक है जी। ये अब आपने 2 से 3 कंडीशन देख ली। एक हम और फोस्टिंग जो जोड़ा है उसके बारे में देखते हैं। ये भी फोस्टिंग जोड़ा था,
इसके ये भी मेल फीमेल कंफर्म है। तो इसकी अगर नेस्टिंग हम देखते हैं तो ये देखें, इसकी नेस्टिंग की कंडीशन कुछ इस तरह की है। इसने जो नीचे पैदा, ये इसका आने जाने का रास्ता है, यहाँ से ये बर्ड आता है, नीचे से ये कुछ इस तरह की इसने कंडीशन रखी हुई है। अब ये जो कंडीशन है, ये बर्ड ब्रीडिंग मोड के अंदर तो है, लेकिन ये अभी जो एग है वो ले नहीं करेगा, क्योंकि जो इसका फर्श जो है बर्ड का वो इस टाइम बिल्कुल खाली है। तो ऐसी कंडीशन में अगर कोई बर्ड नेस्टिंग करने की कोशिश करता है और वो अजीब किस्म की नेस्टिंग बनाता है, तो ऐसे बर्ड के साथ आप लोगों ने कोई छेड़छाड़ नहीं करनी। तो ऐसी कंडीशन में आपने क्या करना होता है, इस बर्ड को थोड़ी सी नेस्टिंग मज़ीद दें, ताकि ये मज़ीद जो नेस्टिंग है वो मुकम्मल करे अपनी, और उसके बाद ये ब्रीडिंग मोड के अंदर आ जाए। तो ये चीज़ होगी। अच्छा जी, तो एक जोड़ा ये है। कुछ जो जोड़े होते हैं वो इस तरह की भी नेस्टिंग कर लेते हैं, और ये भी निशानदेही होती है कि आपका जो जोड़ा है वो ब्रीडिंग मोड के अंदर आ गया। ये देखें, ये इसने यहाँ से बिल्कुल इसको मुकम्मल कर लिया हुआ है, पूरा यहाँ से भर लिया इसका जो फेस था बिल्कुल। अब इसका आने जाने का रास्ता वो नुक्कर पे आपको नज़र आ रहा होगा, वो एंड पे जो जहाँ पे सीढ़ी लगी होती है बॉक्सिंग, वहाँ पे है। यहाँ से ये इसने पूरा, ये देखें अच्छे तरीके से बिल्कुल, ये कह रहे हैं कि जैसे लेंटर नहीं डालते, लेंटर डाल दिया हुआ है अपने घर का, और यहाँ पे इसने ये पूरी नेस्टिंग कर ली है। ऐसे बर्ड को भी थोड़ी नेस्टिंग मज़ीद देने की ज़रूरत है, क्योंकि अब ये देखें इसका जो नीचे फ़र्श है वहाँ पे थोड़ी नेस्टिंग कम है। तो अब आपने अगर इस तरह की कोई कंडीशन आप देखते हैं, आपने ये नहीं करना कि अपने बर्ड की सारी नेस्टिंग निकाल के और जी उसके बाहर बॉक्स के अंदर रख, केज के अंदर रख दी, और बर्ड इस तरह से डिस्टर्ब होना शुरू हो गया। जो उसने मेहनत की होती है वो बेचारे की सारी मेहनत ज़ाया होगी, और फिर वो शुरू से ज़ीरो से लेकर दोबारा उसको चलेगा। तो बर्ड जिस तरह की नेस्टिंग करता है, बताने का मकसद ये है कि बर्ड जिस तरह की नेस्टिंग करता है आप उसे करने दें। तो ये कुछ एग्जांपल थी नेस्टिंग के हवाले से जो आप लोगों को दिखा के बताना मैंने मुनासिब समझा, कि आप लोग इस तरह से एनालाइज कर सकते हैं अपने बर्ड की कंडीशन का, कि आपका बर्ड जो है वो इस टाइम ब्रीडिंग मोड में है कि नहीं है। ठीक है, इन तमाम कंडीशन के बाद जो मैंने अभी आप लोगों को दिखा दी हैं, इसके बाद अब आप लोगों ने करना क्या, सबसे पहले तो ऐसे जोड़ों को आपने थोड़ी थोड़ी नेस्टिंग देनी है। ठीक है, एक तो जिनके जो फ़र्श था वो खाली था, और जिनको ये जैसे ये वाला एक पेयर था, इसका भी थोड़ी नेस्टिंग की ज़रूरत थी। ऐसे पेयर्स को सबसे पहले तो आपने एक नेस्टिंग देनी है। जैसे मैं अब ये दे चुका हूँ, ये देखें, ये मैंने इस जोड़े को भी नेस्टिंग दे दी है। ये जोड़े की भी कंडीशन थोड़ी थी, इसको भी नेस्टिंग देने वाली थी, इसको भी दे चुका हूँ। ये ऊपर ये देखें, इसको भी दे चुका हूँ, इसको भी थोड़ी सी दे चुका हूँ। इस तरह से अब आपने क्या करना है, अपने हर उस जोड़े को एनालाइज करने के बाद आपने उनको नेस्टिंग देनी है। इसको भी हल्की सी दे चुका हूँ। ठीक है, और दूसरा ये कि उसके बाद थोड़ा वेट करें, सब्र करें, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा और जल्दी ही ब्रीड आ जाएगी आपके पास। तो बर्ड कुछ होते हैं थोड़ा टाइम ले जाते हैं अपने आप को एडजस्ट करने में, अपने आप को थोड़ा सेटल करने में, अपने बॉक्सेस वगैरह बनाने में या नेस्टिंग वगैरह को एडजस्ट करने में थोड़ा वो टाइम ले जाते हैं। ठीक है, बाकी मज़ीद ये है कि जैसे जैसे मौसम बेहतर होता जाएगा वैसे वैसे जो है वो ब्रीड आती जाएगी। तो इसमें जल्दबाजी वाला कोई मामला नहीं है, ज़रा हौसले से सब्र से काम करें, अपने बर्ड की डाइट अच्छी करें, तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। ठीक है जी, तो जी नेक्स्ट वीडियो तक काश कर दीजिए इजाज़त। अपना और अपने माँ बाप का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे तो आदमी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।